सीवान में अपराधियों का जलवा, हथियार के बल पर दिया वारदात को अंजाम, फायरिंग करते हुए अपराधी फरार। कुछ दिनों से अपराधियों ने पुलिस की नींद उड़ा दी और फिर पुलिस को दे दिया चुनौती। बिहार के सीवान से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां सीवान में अपराधियों ने हथियार का भय दिखाकर उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक के सीएसपी संचालक से 50,000 की लूट कर ली है। घटना बसंतपुर थाना क्षेत्र के खोड़ी पाकड़ बाजार की है। सीएसपी के संचालक ने अशोक राय ने बताया कि वो खोड़ी पाकड़ बाजार पर उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक के सीएसपी चलाते हैं। अपने सीएसपी में अकेले बैठे थे, तभी मुंह बांधे छह के संग अपराधी पहुंचे और बंदूक निकाल दिया। बैग में रखा 50,000 और लैपटॉप लेकर फरार हो गए। विरोध करने पर गोली मार देने की धमकी दिया। अपराधी जब पैसा और लैपटॉप लेकर बाहर निकले तो अशोक राय ने शोर करना शुरू किया। बाजार पर उपस्थित लोगों ने जब अपराधियों का पीछा किया तो चौराहा से 2 राउंड फायरिंग कर बदारपुर की तरफ अपराधी फरार हो गए। इधर घटना के बाद स्थानीय लोगों में भय का माहौल कायम है। स्थानीय बाजार के कारोबारी पुलिस प्रशासन कार्यशैली पर कई बड़ा सवाल खड़ा कर रहे हैं। वहीं सूचना पाकर पहुंची पुलिस ने पूरी मामले की छानबीन में जुट गई है। वहीं संदर्भ में बसंतपुर थाना अध्यक्ष मुकेश कुमार ने बताया कि लूट की सूचना के बाद पुलिस अपने स्तर से तकनीकी अनुसंधान कर रही है। बाकी पीड़ित के बयान पर आगे कार्रवाई किया जाएगा। फिलहाल पुलिस जो है मामले की जांच पड़ताल में जुटी है। अपराधियों को पकड़ने में पुलिस जो जुटी हुई है। कुछ दिनों से लगातार देखा जा रहा है कि बदमाशों का आतंक बढ़ता जा रहा है और अपराधी पूरी तरह से एक्टिव हो गए हैं। तमाम तस्वीरें दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। किस प्रकार घटना के बाद आसपास के लोगों की भीड़ जो है उमड़ी हुई है। तो फिर से बता दें कि बिहार के सीवान से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां सीवान में अपराधियों ने जमकर अपना तांडव दिखाया है। अपराधियों ने सीएसपी संचालक से हथियार का भय दिखाकर 50,000 रुपया लैपटॉप लेकर आसानी से फरार हो गए हैं। यहां तक कि बाजार पर जाने क्रम में अपराधियों ने 2 राउंड फायरिंग भी की है। हालांकि घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस घटनास्थल पहुंचकर मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। देखना इस मामले में सीवान पुलिस जो है कब तक अपराधियों को पहुंच पाती है, यह तो समय बताएगा।